दोस्तों आप लोगों में से ऐसे कई लोग होंगे जो कि खर्राटे से काफी परेशान होते होंगे, क्योंकि रात में अगर आप जब भी सोते हैं तो आपको तो बिल्कुल नहीं पता लगता, लेकिन आपके घर में या आपके साथ अगर कोई दूसरा सो रहा है तो उन्हें पता लगता है कि आप कितनी जोर जोर से खर्राटे मारते हैं, जिसके कारण दूसरे लोगों को जो है रात में नींद लेना बहुत ही मुश्किल हो पाता है। वो रात में ठीक से सो नहीं पाते। आप तो आराम से सो जाते हो, आपको बिल्कुल पता नहीं लगता कि क्या हो रहा है, लेकिन उन्हें पता लगता है कि आप कितनी जोर जोर से खर्राटे भरते हैं। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, वो भी जल्द, और सिर्फ एक दिन में आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं बहुत ही कम पैसे में। तो इसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि इसी तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपके लिए लाएंगे जो कि आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूं ये होता किस लिए। दोस्तों इसका जो सबसे मेन कारण जो देखा गया है कि अगर आपका वेट ओवर होता जाता है, यानी ओवर वेट है, तो आपकी जो खर्राटे की प्रॉब्लम है वो आपको बढ़ सकती है। आप इसे लाइटली बिल्कुल न लें। साथ ही साथ और भी कई सारी दिक्कतें हैं जो आपको, जैसे सांस की जैसी दिक्कत है, उसमें भी ये इस प्रॉब्लम की वजह से भी आपको जो खर्राटा है आना शुरू हो जाता है। आपको दिल संबंधी अगर प्रॉब्लम है तो भी इस तरीके की जो है दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। तो इस चीज को आप लाइटली बिल्कुल न लें। तो सबसे पहले आप इससे किसी डॉक्टर से सलाह जरूर लें और अपना वेट जो है घटाने की कोशिश करें। और अगर आप इंस्टेंट रिलीफ चाहते हैं तो हम आपके सामने जैसा देख रहे हैं कि ये डिवाइस है, बहुत ही छोटी डिवाइस होती है। इसकी कीमत आपको जो है सिर्फ और सिर्फ 100 से 150 के 200 के बीच में आपको मिल सकती है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। आप सोते समय इसको आपको नाक में लगा लेना है, तो आप देखिए आपका जो रिजल्ट है पहले दिन से ही फर्क आना शुरू हो जाएगा और आपको जो खर्राटे की जो प्रॉब्लम है आपको बिल्कुल नहीं आएगी। आप आराम से सो सकते हैं। इसके अंदर फिल्टर भी लगा हुआ है, इससे आपको जो हवा जो है वो फिल्टर होके ही आपको मिलेगा, तो वो भी एक आपका एक प्लस बेनिफिट है। और आपका जो खर्राटे की प्रॉब्लम है वो तो आपको पहले दिन से ठीक हो ही जाएगा। तो अगर आप खर्राटे से परेशान हैं या आपके घर में कोई फैमिली मेंबर है जो कि खर्राटे काफी लेते हैं, तो आप ये डिवाइस यूज कर सकते हैं। आपको पहले दिन से ही आपको काफी आराम मिलेगा। और इसके साइड इफेक्ट आपकी बात करूं तो कोई भी साइड इफेक्ट जो है इसका नहीं है। तो अगर आपको लेना हो तो हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से इसे परचेज कर सकते हैं। डिस्काउंटेड रेट पे आपको मिल सकती है। तो आपने मेरा वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।